तो दोस्तों अगर आपके मोबाइल के स्पीकर की आवाज भी कम हो चुकी है एंड आप लोग बहुत परेशान हो चुके हैं कि हमने तो अभी अपना फोन लिया था एंड जो हमारे मोबाइल का स्पीकर है उसकी आवाज तो बिल्कुल भी नहीं आ रही है, आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, या गाइस आप लोगों का जो मोबाइल है उसमें स्पीकर की आवाज बहुत कम आ रही है एंड आप लोग अगर वीडियो प्ले कर रहे हो या सॉन्ग प्ले कर रहे हो तो उसमें आवाज ही नहीं आ रही, तो कैसे मैं आपको बताऊंगा आप लोग अपने मोबाइल की स्पीकर को कैसे आप लोग इसकी आवाज को इंक्रीज कर सकते हो, कैसे आप लोग अपने मोबाइल की स्पीकर की आवाज को बढ़ा सकते हो। इस वीडियो में मैं आपको दो ऐसी सेटिंग बताने वाला हूं। इन सेटिंग का यूज करके दोस्तों आप लोग अपने मोबाइल का जो स्पीकर है उसकी आवाज को 10 गुना बढ़ा सकते हो। कैसे कैसे करना है और कौन सी ट्रिक है, सबसे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और आपके पास कौन सा मोबाइल है मुझे ये भी कमेंट में जरूर बता देना। चलो फटाफट से अब लोग वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले गाइज आप लोगों को यहाँ पर अपने प्ले स्टोर एप्लीकेशन के अंदर आना होगा एंड यहाँ पे आने के बाद यहाँ पे गाइज आपको सर्च करना वॉल्यूम बूस्टर। सिर्फ और सिर्फ ये जो एप्लीकेशन है ये सिर्फ और सिर्फ 2 या 3 MB का है। आपको इस ऐप को डाउनलोड करना होगा। जैसे कि देखते हो फाइनली ये यहाँ पर ये ऐप आ जाएगा इस टाइप से। तो इस ऐप को मैंने ऑलरेडी यहाँ से डाउनलोड किया हुआ है। इजीली आप लोगों को इस ऐप को यहाँ से ओपन करना होगा और जैसे गाइस आप लोग इस ऐप को यहाँ से ओपन करेंगे तो आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हो, आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा, जैसे कि गाइस आप लोग अपनी स्क्रीन पर भी देख सकते हो। बट जो मैं आप लोगों को इसमें सेटिंग बताने वाला हूँ उतना ही आपको रखना होगा। अगर उससे ज्यादा रखेंगे तो भाई आपका स्पीकर फटने के चांसेस भी काफी बढ़ जाएंगे। इसलिए मैं बताऊंगा जितना जितना आपको रखना है उतना ही आपको रखना है, इससे ज्यादा बिल्कुल भी मत रखना। फिर मुझे मत बोलना कि सर हमारे फोन में ऐसा हो चुका है ऐसा हो चुका है। जैसे जैसे मैं आपको बताऊंगा सेम आपको इतना ही रखना है। सबसे पहले जैसे आप इसको ऐप को डाउनलोड करके आप ओपन करेंगे ना तो इस टाइप का आपके सामने यहाँ पर इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। सबसे पहले यहाँ पर आपको सेटिंग का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे टैप करना और जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिल जाएगा सेटिंग्स का, तो आपको सेटिंग्स पे जाना एंड सेटिंग पे जाने के बाद में अब आपके सामने इस टाइप का इंटरफेस आपको देखने को मिलेगा। अब यहाँ पर आपको बोलेगा मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, यहाँ पर क्लिक करना। यहाँ पर गाइज ये 60% पर क्लिक हो रखा होगा, आपको इसको 80 पर क्लिक करना है। 80 से ज्यादा बिल्कुल भी मत रखना। अगर 80 से ज्यादा आप इसको 100 पर क्लिक करेंगे तो भाई आपके स्पीकर फटने के चांसेस भी काफी बढ़ जाते हैं। ठीक है, इसलिए मैं बोल रहा हूँ जितना मैंने आपको बताया सेम आपको इतना ही रखना है, इसलिए मैं आप लोगों को ये चीज बार बार बोल रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पर आपको 80% को इसको रख लेना। उसके बाद यहाँ पर इसको कैंसिल करना, इस टाइप से आपको बैक आना होगा एंड बैक आने के बाद में अब आपको यहाँ पर एक ऑप्शन और देखने को मिलेगा वॉल्यूम को। तो इसकी वॉल्यूम को आपको सिर्फ आपको 70% आपको यहाँ से रखना होगा। तो जैसे कि फाइनली आप देखते हो यहाँ पर इसको समथिंग आप लोगों को 70% यहाँ पे रखना होगा इस टाइप से एंड यहाँ पे फिर से आपको एक ऑप्शन और देखने को मिलेगा, यहाँ पे बूस्ट का आप लोग देख सकते हो। तो इजीली आप लोगों को इसको बूस्ट को यहाँ पर और सिर्फ आपको 20% रखना है। कितना रखना है? 20%। बिल्कुल आपको 20% रखना है, इससे ज्यादा बिल्कुल भी मत रखना। अगर इससे ज्यादा रखोगे तो भाई अपने रिस्क पे ही इसको रखना। जैसा कि देखते हो फाइनली आपको मैंने 2 सेटिंग बताई है। सबसे पहले आपको सेटिंग में जाकर यहाँ पर 60% को इस टाइप से कर लेना। इस टाइप से करने के बाद आपको यहाँ पर वॉल्यूम को इतना रखना, बूस्ट को आपको इतना रखना और एंड आप लोग अब अगर आप लोग सॉन्ग वगैरह सुनोगे या गाइस आप वीडियो वगैरह प्ले करोगे तो गाइस अब आपके मोबाइल की जो साउंड है वो काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाएगा। इससे गाइस अब आपका फोन बिल्कुल डीजे की बजने लगेगा। तो ये 2 सेटिंग आपको कैसी लगी, इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना और आपके पास कौन सा मोबाइल है मुझे कमेंट करके ये भी जरूर बताना।